क्या आप जानते हैं कई बार कंक्रीट मिक्सर ट्रक में कंक्रीट ट्रक के अंदर ही सख्त हो जाता है, तो आखिर फिर इसे कैसे निकाला जाता है? क्या ट्रक को काटना पड़ता है? चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, आम तौर पर कंक्रीट मिक्सर हमेशा घूमते रहते हैं ताकि ट्रक के अंदर का कंक्रीट हिलता रहे और जल्दी सख्त न हो। लेकिन कभी कभी यह ट्रक जाम में फंस जाते हैं और काम वाले साइट पर समय से नहीं पहुंच पाते, जिससे कंक्रीट ट्रक के अंदर ही सूख कर सख्त हो जाता है, जिसको बाहर निकालने के लिए ज्यादातर ट्रकों में पहले से ही एक पोर्ट मौजूद होता है, जिससे अंदर जाकर जैक हैमर या चेन की मदद से ट्रक की सफाई की जा सकती है। लेकिन अगर ट्रक में ऐसा पोर्ट मौजूद नहीं होता तो ट्रक के ड्रम का एक हिस्सा काटकर कंक्रीट को बाहर निकाला जाता है। वही अगर कंक्रीट ट्रक में पूरी तरह से सख्त न हुआ हो तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इस्तेमाल करके भी मिक्सर को साफ किया जा सकता है।